हमारा गाड़ी अभी गया है टेस्ट करने के लिए। अब कैसा गाड़ी है वो भाई देख रहे हैं टेस्ट करके। ये गाड़ी के बाद हमारा होगा। गाड़ी तो रेडी हो गया भाई शोरूम से। तो हूँ यहाँ से घर की तरफ। शोरूम में तो काम ख़त्म हो गया, अब निकलता हूँ घर।